लड्डू मम्मी क्या बना रही हो? मैं आज पतले वाले चावल और चिकन बनाऊंगी। पतले वाले चावल बनाऊंगी और चिकन बनाऊंगी और बनाऊंगी और कुछ नहीं, सलाद होगा बस। ये देखिए, ये मैं इसको फ्राई कर रही हूँ अभी अच्छे से। इसके बाद पानी लास्ट में डालूंगी। इस आज मैं ज़्यादा तरी नहीं बनाऊंगी, थोड़ी सूखा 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 ही बनाऊंगी, क्योंकि नवरात्रि चालू हो गया ना, तो हम आज खाएंगे, इसके बाद नहीं खाएंगे। बुधवार को नवरात्रि है, इसलिए आज को फिनिश करना है, इसलिए थोड़ा ही तरी बनाऊंगी। तो गाइस, जिसको ये वाला चिकन खाना मेरे हाथ का, प्लीज़ आ जाइए आप लोग।